अगर आप लोगों के पास भी इस तरह का 1 टन वोल्ट अडॉप्टर है और जब आप अपनी मशीन को चलाते हैं तो वो कुछ इस तरह की आवाज़ देता है, तो आप इसको घर बैठे कैसे ठीक कर सकते हैं, मैं आज आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। सबसे पहले तो आप ये इस कन्वर्टर को देख लें। अगर आपका मेटल बॉडी का है या प्लास्टिक बॉडी का है, व्हाट्सएवर वो ब्लैक कलर में है, वाइट कलर में है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसकी आवाज़ आज आप घर बैठे खुद ही से ठीक कर लेंगे, ताकि ये एक बहुत ही इरिटेटिंग सी आवाज़ लगती है, जिसकी वजह से आप जब अपनी मशीन को चला रहे होते हैं तो स्टिचिंग करते वक्त आप लोगों के सर में भी दर्द हो सकती है और बहुत एबनॉर्मल सी वॉइस है और बहुत बुरी भी लगती है, जिसकी वजह से बाकी लोग भी डिस्टर्ब होते हैं। इस आवाज़ को ख़त्म करने का तरीका आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। हालांकि जी जो आपके कन्वर्टर में आवाज़ आ रही है, आपने करना ये है कि यहाँ पे जब इसको ये इस पोजीशन में होता है, इसको पीछे घुमाएंगे तो यहाँ पे स्क्रूज लगे होंगे। इन स्क्रूज को हम ओपन कर लेंगे। जी तो ये स्क्रूज ओपन करने के बाद यहाँ से हम इसको इस पोजीशन में उठा लेंगे। ठीक है, ये अंदर ट्रांसफार्मर पड़ा होगा इसका। ठीक है, जो आवाज़ करता है बेसिकली, इनकी ये जो प्लेट्स होती हैं ओपन हो जाती है, जिस वजह से आवाज़ करते हैं। तो इनको बंद करने के लिए हम ये टाई क्लम्प ले लेंगे। ठीक है, टाई क्लम्प लेने के बाद यहाँ पे ये गैप है इस पोजीशन में, इस गैप के अंदर से गुजार के और इनको इस पोजीशंस में लगा देंगे ताकि ये आवाज़ बंद कर दें। आपने कोशिश करना है ये फुल टाइट कर देना है, आपने इस पोजीशन में टाइट कर देना और इसको कटर से कट कर देना। मैं आपको ये भी करके दिखा देता हूँ। जी तो ये देख लीजिए कटर हो गया। यहाँ से ये इस पोजीशन पे कटर से हम इसको कट कर देंगे, जो एक्स्ट्रा है वो कट कर देंगे हम इस पोजीशन में। ठीक है, और इसी तरीके से ये चारों साइड पे लगाना है। जैसे कि अब इस पोजीशन में भी है तो आपने ये एक इधर भी लगा देना है। आवाज़ जहाँ पे बंद हो रही होगी वहाँ पे आपने ये टाई क्लैंप लगा देना, जिस पोजीशन पे जो है सारी आवाज़ बंद हो जाए इसकी। ये देखिए ये टाइट कर देंगे और इसको ये भी काट देंगे कटर से। ठीक है, और ये देखिए ये इसके उन्होंने बनाया हुआ है कि जहाँ पे हमने इस कन्वर्टर को ट्रांसफार्मर को रखना है अंदर वाले इस पोजीशन पे रख देने के बाद इसको यहाँ पे रखना है। इन्होंने एक कट्स बनाए हुए हैं इसके ना, इस कट के अंदर लगाना है और इसको इस पोजीशन पे बंद कर देना, ताकि जो फिर नीचे से पेस्ट टाइट कर देना, आपकी ये आवाज़ बंद हो जाएगी कन्वर्टर की।